आर्मी डॉग सेंटर अरसा दराज से पाकिस्तान में कायमशुदा सुराग रसा खोजी कुत्तों का बाइतमाद इदारा। दिन हो या रात, चोरी, डकैती, अगवा या किसी भी किस्म की वारदात हो जाने की सूरत में फोन पर तफसीलात से हमें आगाह करें। पाकिस्तान के चारों सूबों पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में हमारी टीमें आपकी खिदमत के लिए 24 घंटे मौजूद हैं। किसी भी तफसीलात या इमरजेंसी की सूरत में इन नंबर